हर इंसान अपने अंदर कुछ बातों को हमेशा छिपा कर रखता है। वो सोचता है कि अगर मैं इसे छुपा लूंगा तो सब खत्म हो जाएगा, पर सच तो यही है, तुम जितना किसी बात को अपने अंदर दबा कर रखोगे वो तुम्हें अंदर से तोड़ती रहेंगी और वो एक दिन सबके सामने जरूर आ जाएंगी और तुम चाहकर भी उन्हें कंट्रोल नहीं कर पाओगे। और यही कहता है लॉ नंबर 9, द लॉ ऑफ रिप्रेशन। कभी कभी इंसान अपनी फीलिंग्स को दबा के रखता है, चाहे वो गुस्सा हो, चाहे वो दुख हो या फिर जेलसी। लेकिन प्रॉब्लम तब होती है जब वो इमोशन एक दिन फट पड़ते हैं और तुम बिना वजह दूसरों पर गुस्सा करने लगते हो और छोटी सी बात पर दूसरों से लड़ने लगते हो। तुम सोचते हो कि अगर मैं अपने इमोशंस को दिखाऊंगा तो लोग तुम्हें जज करेंगे। याद रखो, तुम जितना अपनी फीलिंग्स को दबा के रखोगे वो कभी न कभी किसी न किसी फॉर्म में बाहर जरूर निकलती हैं। इसलिए अपनी फीलिंग्स को समझो और उन्हें एक्सप्रेस करना सीखो, नहीं तो वो तुम्हें कंट्रोल करना शुरू कर देंगी।